हाँ जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल के इस नए वीडियो में। इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा मेरा ड्रीम पीसी बिल्ड का ब्लॉग, जो मैंने बहुत पहले सोचा था कि खुद का पीसी लूंगा अपना। तो फाइनली वो दिन आ गया है। तो मैं बहुत कंफ्यूज था कि कौन सा कॉन्फ़िगरेशन में क्या क्या चीज़ें लेनी चाहिए। सारे कुछ मैंने सर्च करे इंटरनेट पे। मेन काम मेरा इस पीसी से एडिटिंग का होने वाला है, तो मैंने इस पीसी को एडिटिंग के लिए लिया है। अब वीडियो को पूरा देखना, आपको सारे कुछ मैं डिटेल में बता दूंगा, सारे कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, उसकी प्राइसिंग के बारे में, ओवरऑल क्या कॉस्ट पड़ गई मुझे इसकी, उसके बारे में। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं।
मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी पीसी बिल्ड की जो ब्लॉग थी। अब इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो आने वाली है पीसी के डिटेल रिव्यू के बारे में, चाहे उसकी रेंडर स्पीड हो, चाहे मॉनिटर का रिव्यू भी अलग से मैं एक वीडियो में लाऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अच्छा लगे तो लाइक करना, बताना वीडियो कमेंट में कैसा है। तो चलिए मिलता है अगले वीडियो में। थैंक यू।